हुजूर ने चचा का चेहरा देखा तो आंखों में आंसू आ गए। हजरत अमीर हमजा भी रोए और कहने लगे, भतीजे खुश हो जा, मैं उसका सर फोड़ आया हूं। इतनी जोर से मारा है कि उसको हिम्मत नहीं हुई बात करने की। हजरत अमीर हमजा के जवाब में महबूब फरमाने लगे, चचा मैं अबू जाल का सर फोड़ने से तो खुश नहीं ना होता। कहा आप कैसे खुश होते हैं? फरमाया आप कलमा पढ़ जाए मैं खुश हो जाऊंगा। तो हजरत अमीर हमजा कहने लगे, कलमा पढ़ने से राजी हो जाओगे, खुश हो जाओगे, बस इतनी सी बात? फरमाया हाँ। तो कहा पढ़ाओ कलमा, पढ़ाओ कलमा। हजरत महबूब करीम ने कलमा पढ़ाया और जनाब अमीर हमजा उसी वक्त मुसलमान हो गए।